हैं, स्पेशल है कोई कुछ स्पेशल घर जैसा बनाते हैं सब। क्या इतनी सब्जी डाली, नहीं यूं कर दे। ठीक है। मोमोज बना हुआ है परोठे या गिट जी एकदम गिट जे। हाँ रुक जा। राम राम भाई सारा नया एक बार फिर तो स्वागत है हमारा नए व्लॉग में भाई। जय श्री बालाजी, हर हर महादेव। नह लिया भाई व्लॉग ही शुरू कराया है भाई। दीवा लगा के मेरी बुआ ने कर ली है जान की तैयारी। मैं दीवा दवा लगा के नहा धो के बिल्कुल फ्री और विजय दुकान खोल आया है। गुड मॉर्निंग राम राम। और बटन खोल दिया छाती के भाई बेरा क्यों था। पहले तो धूम थी 7:30 बजे तक कुछ भी कम था। 7:30 बजे धुंध आएगी एकदम, फिर धूप निकल आई थी, फिर धूप के बाद एकदम फिर से दोबारा धुंध हो रही है। देख एक बार भाई बढ़िया मौसम हो गया था, धूप लग गई थी आरी, फिर दोबारा धुंध सी आने लग रही है। और दिखाई दिया भाई घर के बनाने लग रहे हैं परोठे। मुकार सी आई मैंने लब एक बार एडजस्ट फैन कर दियो बंद है कुड़का आलू के परोठे भाई खा लो भाई सारे। लो भाई आलू के परोठे चल रहे हैं, दही के साथ आलू के परोठे 50 रुपए 50 रुपए रेट 50 फ्री में है। फ्री में सेवा, फ्री में फ्री जो आज भाई आज रहा भंडारा लगा दिया हमने परोठे का, आलू के परोठे का भंडारा चालू है भाई। तो आज लो भाई सोनिया बनाने लग रही है गोल गोल परोठे। हमारे पेट जे है। हाँ नो ले मैं छोटी करे थोड़ी मोटी ना, और उसके बीच में नू थोड़ा हगा लियो। इतनी सब्जी कर ले, ठीक है इतनी सब्जी डाली, नहीं यूं कर दे। ठीक है। मोमोज बना हुआ है परोठे, मोमोज बन गया। मोमोज देखो भाई मोमोज बना दिया बन सोनी। जाएंगे जमा। अच्छा नू परोठे बन जाएंगे सॉफ्ट सॉफ्ट बढ़िया भाई, खाने में बहुत मजा आऊगा। जिसने पराठे खाने हैं ऐस कहो भाई मोस्ट वेलकम। थैलू मैं भी जी और जी धीरे धीरे से इसमें बिल्कुल धीरे धीरे यूं थोड़ा सा आटा लगावा है, थोड़ा सा आटा लगावे और फिर यूं कर दे। लज ये देख कहीं तभी भी कौन फटदा भाई। हाँ देखो भाई नुकार नहीं मारे परोठे खराब हो जाएगा। ये देखो कहीं तभी कौन फटा यो। ये देखो रेडी वेरी गुड भाई वेरी गुड। ले भाई मैंने तो अपनी गल ली परोठा। आहो मेरी खोच आई तने मैं आके तो वो कर लिया परोठा ने मिट्टी मिला कर सिर्फ पकड़ाई है इतनी देर में तो थाली का गिर जावा। ओहो देखो कौन सा वाह भाई। खाएगा, दो भी कौन खाएगा। लवे जिगर गया। जिगर है जिगर है जिगर है हेलो। ले भाई मैं गया हूँ दुकान पर है करण भाई भी, विजय भी और चंदन भी। और चंदन हो गए भाई आज की आखिरी रात है और आज की ये बारी है क्योंकि स्कूल की छुट्टी हो जाएगी ख़त्म और काम करना रह रहा है। और चंदन ही गुट गेला फोड़ेगा गुब्बारा। फोड़ भाई फोड़ी भाई। ओ वाह चंदन तुक्का तो दिया चंदन का। बच्चे बड़ा नहीं ले भाई चंदन ने बना दिया है। क्या बनाया यो स्टार भाई, स्टार नहीं मैग्नेटिक कंपास बनाया है भाई चंदन ने। बढ़िया भाई वेरी गुड शाबाश, ऐसे ही तरक्की करता रहे विजय भवे। लो भाई चाचा बंटी ने लिया घर रू रह रहे थे देखने खतर भाई। इसका चल रहा डेंटिंग पेंटिंग का काम। ये डेंट पेंटिंग करवाया था ना और तो सारा बने रहा था नहीं पहले है नहीं। गाल दिखाऊं पहले भाई, गाल बनी खतरनाक चौड़ी है। गुप्तचर लिया भाई। लो भाई मोहित तो रह रहे थे दुकान पर, भाई इनवाइट करे थे पार्स भाई और मोहित भाई ने कई दिन हो गए थे। सालासर फैशन स्टोर में दूसरी ब्रांच है अपनी। और एड्रेस क्या था यो? ये एड्रेस अपने वैसे तो कार्ड पे मेंशन, आपको कार्ड शेयर कर दूंगा। और ये नियर प्रजात चौक नियर स्वास्तिक रेजिडेंसी। हाँ ये उरो को ये फोटो कार्ड कोड छपा गया है ना पोस्ट ऑफिस बैक साइड। हाँ भाई और पार्स भाई बढ़िया हो। बढ़िया ब्रदर। यो कार्ड है भाई की दुकान का। अरे अपने सैंडविच और कॉफी भाई कौन बना भाई बढ़िया बनाए रखी है। स्पेशल है कोई कुछ स्पेशल घर जैसा बनाते हैं सब कुछ। सही है और फेमस आंटी का सब कुछ यहाँ पे।
पढ़ाई में फुल जोर है। वो जाते हैं भाई, अब छुट्टी पूरी होगी। आज छुट्टी पूरी होगी कह रहा भगवान ने उम्र इतनी ली कि तारी बढ़ भी इसका छुट्टी। भगवान तो दुआ करोगी रात ना बर्फ पड़ जाए है हाँ। क्या था ले भाई दुकान पे डाके आई। हाँ घर धुंध आ रही फुल जिम मत आया नहीं, जब भी धुंध थी फिर दुकान पे तब हम जल्दी आ गए। हाँ पूरा कम दिखा है, बाहर रोड पर धुंध आ रही है भाई। और मेरी माँ भी आएगी। माँ नमस्ते। मम्मी नमस्ते। नमस्ते, कैसे हो? बिल्कुल अच्छे हैं। कितने बजे आई माँ? मैं 1:30 बजे आ सकता हूँ। हाउस में भी आने को नहीं पाया, घर आज बिजी इतना था, इशार भी किया मैं एक बार। मैं भी कुछ यार बनाई दोस्त थी, बुला था, कई दिन हो गए थे। जिगर जगह भाई जिगर है। हेलो हाय रोटी खावा। हेलो गाइस। इसकी रोटी देखो पहले तो कितनी बड़ी ले रहा है। है ये दिखाइए ये मोटर सा तू इतना प्यारा कैसे जिगर? मैंने पता जिगर बता दो ऐसे ऐसे है प्यारा। अरे ठीक है। सोनिया बना देगी भाई रोटी। हाँ जी राम राम जी। राम राम जी। आज सवेरे तो बनाए थे मम्मी सोनिया ने आलू के पराठे और खा के गए थे। ईब क्या कर दिया? आलू बच रहे थे, पालक गोड़ दी। आलू पालक गोल दी। देखो भाई इतनी बचत करा हम देख लो भाई, देख सको हो। हाँ सीख कुछ मेरे अभी था। सीखो हूँ मैं। मेरा पोता के का है हाँ। दादी, तू इतने दिन क्यों लाके आई थी? इतने दिन तेरा जी को लग गया था। मैं इसका जी को लागा था तेरे बिना। हम इसका तो कौन लग गया है? हाँ इसने प्लीज हाँ आऊ पढ़ करनिया, मेरा बेटा तो सही। हाँ मम्मी आज मम्मी फोन पर लड़ाई करे था नहीं मम्मी। हाँ तेरी मम्मी भी गई थी, कदे कदे घूम गई और हाँ कहीं सुना। कौन गाइस ना। घूम गई। कोई नहीं ना। हेलो गाइस, मेरी मम्मी मेरे खातर ले आई है भाई लाल रंग की मूंगफली खजूर। हमारा पहले ही थे ये, देखो भाई बढ़िया मूंगफली ले आई मेरी मम्मी। आज सीधा ले आई है भाई। मम्मी के क्या करूँ होता ना वो बना फद्दू तू साई फद्दू तना के बनाऊंगा साई। मम्मी ने कहा कौन बनाओ है फद्दू तना? मम्मी बनाओगे तना? कुकर बनाओ है? अच्छा जिगर का हीरो कौन? जिगर का हीरो कौन बता? कौन है जिगर का हीरो? मम्मी होया करे कोई हीरो? पापा होया करे है? मम्मी तो हीरोइन है। ले ले भाई सब्जी कौन खा भाई, इतना गंदा छोरा। भैया सबसे पसंद को मेरा आज प्याज डाल दी। नहीं पसंद तो रहने दो फिर। इसमें धनिया ये सब्जी तो बेटा यही होगा खाने की। जिगर मस्त होया करे ये। खा ले तो तेरा गुड़ ले जाऊंगा मैं। लगेगा तेरा सवेरा है तो गया था गावड़े तो पूछी गया था। कौन सा रास्ता जाओ है? गामड़े तो पुठी जावे, पुठी तो गामड़े। कौन सा रास्ता फिर अलग हुआ हो रहा है? एक मंदिर पावे हाँ और उसका साइड में एक कचरा पावे और उसमें पानी पावे, एक सीधी गोली दिखा। अच्छा फिर वो कौन सी साइड बिक जी है? वाह सीधा ओड़े ओड़े है टेढ़ी मेढ़ी। पुट्ठी जाव है के? गामड़े जाओ से पूछी वो इसका गामड़े जाओ से पूछी पुठी तो गामड़े जावे। वो रास्ता। हाँ देख जो पानी नहीं पाएगा दा पे मंदिर जो है को जाए करो देख ओड़े गामड़ा जाए करो मोड़े देखा करो रोज रास्ता। हाँ दोनों गाड़ी जाएगा शो। हाँ सही वो तेरे तो याद है यार। तू अकेला भी जा सका के? हाँ और किसके गिला जा सका? मेरे गिला मेरे गला तेरे गला दादी गला चाचू गला मम्मी गला। अच्छा ठीक है भी यो दूध पी ले भी मैं। हाँ मनो दूध पीने के बांधे नहीं तेरे। देखो दादी मेरी आंगली पे पैर दे दिया था दिल को अपने। बक्सा को नहीं। हाँ कौन सा हाथ का दरिया था बताइए? पिटे दादा ने पिटिया कौन दिया जी? मैंने पिटा था।
तुमने पिटिया थे दादा को पिटिया के बेटे ने क्या बोला था दादा नहीं बस पूरे ठीक था देख मैं नीचे देखो मैं नू था अरे मेरे जो कर मैं नू हूँ मैं पीछे नू हाथ टेक रहा था अच्छा इतने मेरे ऊपर मैं नू टेक रहा था पापा ने नू पैर टेक दिया क्यों बोलते दिख को अच्छा लगा तो पैर टेक दिया तूने फिर इसने बीच में डाया था हाथ है फिर मैंने नू कर लिया फिर रोया था देख पीछे मेरा हाथ कुकर होगा देखो नू टेके था और मैं रोटी खा लाई रहा था अच्छा और पैर टेक दिया इतनी देर में और मैं नू करने लगी फिर मैंने नू कर दिया फिर यो रोया टटाया फिर दादा उसका को लाई तूने दूध पी लिया फिर हमारे तू क्या लगा की खबर है रोटा तेरी सब लाई कौन मेरा बेटा बताऊं मैं मेरा बेटा सू चल जल्दी नीचे सोया गया हम तने चल फिर तुम सुबह सोऊंगा ठीक है इधर सोचिए ठीक है फिर चल तो हाँ अरे तो गाइस इबे तो तने वो भी लेना था खांसी की दवाई नहीं भाई और इबे जिगर ने दवाई देवांगे है ना जिगर और शहद और अदरक ले ले भाई जिगर पड़ता नहीं देखो भाई जिगर अच्छा बच्चा है एक बार मैं दवाई ले ली है भाई देखो शहद डाल के और शहद और अदरक डाल दिया जाए जल्दी जा लड्डू ला भाई इब ले होगा देखो फिर और अलग तो शायद ले लिए तो ले जल्दी फिर खांसी को नहीं मैं भी तो ले आया करूँ ले जे एक बार व्लॉग में बेइज्जती होने लग रही है ले जे पड़ता नहीं सारा एकदम गिट जी एकदम आ कर ले आ गिट जी एकदम गिट जे हाँ लोर है रुक जा इतनी को गोली ला शायद ले शायद खाली शायद ले शायद दिखाइए जिगर मुंह दिखा दे एक बार दिखाइए जीभ दिखाया तो दे चैलेंज है यो थैंक यू भाई वॉचिंग तो कह दे ले भाई जिगर ने भी दवाई ले ली है जिगर इस दवाई के लेने तक क्या फायदा है सब ना बता बेटू मुझड़ है फायदा पूछूं मैं इसका दवाई लेने तक भाई खांसी को नहीं आ रहा था है ना जिगर है ना यो यार नहीं एक बार बस देख तू तो मजबूत है यार शेर है तो ठीक है भाई मिलते हैं आपको भी अगर सबका खांसी हो रही है तो शायद मैं अदरक मिला के लेना है किसी कर शहर में अदरक मिला के लेना भाई उसका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा सिर्फ एक बार 2 मिनट खातर मुंह जड़िया है नहीं जिगर उसके बाद फिर सही हो जाएगा तो जिगर थैंक यू भाई तू करती रहे मस्त लगे उन्हें कहना को नहीं आता मेरा तो नू हाथ है कुकर कहूँ थैंक यू भाई वॉचिंग लाइक और सब्सक्राइब और बटन जरूर दबाएं।